हे गाइस, मेरा नाम है अजय कुमार और मैं आपको आज बताने वाला हूँ एक अमेजिंग ऐप के बारे में जिससे आप बहुत सारे वॉलपेपर डाउनलोड कर सकते हो, रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हो और नोटिफिकेशन टोन वगैरह वगैरह आप डाउनलोड कर सकते हो और डायरेक्ट फ़ोन पे ईबल कर सकते हो। इस ऐप का नाम मेरे में पहले से इंस्टॉल है, इसलिए मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। ये स्टार्ट हो चुका है, सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे ये वॉलपेपर है, अभी लेटेस्ट अपडेटेड वॉलपेपर आता है यहाँ पे। इससे मैं चुनता हूँ ये सेट ऑफ होम स्क्रीन दोनों पे आप यहाँ से जैसे दिल तेरे बिन धड़के ना, एक तू ही यार मेरा, मुझको क्या दुनिया। तेरी उंगली पकड़ के चला ममता के आंचल में, तेरा बाप आया। खैरियत पूछो कभी तो कैफियत, वो लिख दी तेरे नाम जिंदड़ी सानी है, बस रहना तेरे नाल बेसुरी है, रहना तू। यहाँ से आप चुन सकते हो कोई भी, यहाँ से जैसे कि एनिमल्स चुनूंगा तो एनिमल्स के ऐसे यहाँ से आप नोटिफिकेशन टोन भी डाउनलोड कर सकते हो। अबे यार, यहाँ से आप इसको और भी डाउनलोड कर सकते हो। SMS oh no, my Kazaki. और ढेर सारे वॉलपेपर डाउनलोड कर सकते हो, ढेर सारे अनलिमिटेड वॉलपेपर। जैसे मैं अभी चुनता हूँ, मैं अभी चुनूंगा, अभी कोई भी ले लेता हूँ, वाला चुन लेता हूँ। ठीक है, होम स्क्रीन। सो देन होम स्क्रीन पे ईबल हो चुका है। सो गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक कर दो और कमेंट कर दो यार, जो भी कोई समस्या हो तो। सो थैंक यू।